राम राम जी, कैसे हैं आप सब। आशा भी सब स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और मस्त होंगे। और मैंने है ना सुबह सुबह व्लॉगिंग की स्टार्टिंग करी है जब मैं कपड़े रखने ला रही हूँ सर्दियाँ के। मतलब थोड़े थोड़े कपड़े रखने स्टार्ट कर दिए। ये मेरे हैं ना जो ज़्यादा सर्दी हो उसके कपड़े हैं उस तरह के। और ये भी मैंने सूटकेस में उठा कर रख दिए। तो धीरे धीरे मैंने स्टार्ट कर दिए हैं, जितने भी हैवी हैवी सर्दियाँ के कपड़े हैं उन्हें उठा कर रखूँ। उसके बाद जब बिल्कुल ठंड चली जाएगी, बड़की ठंड है जो भाई हल्की ठंड के हैं उन्हें उठा कर रख दूंगी। और यो सूटकेस भी मैंने बना रखा है। कपड़े सूख रहे हैं, ये भी अंदर रखने हैं मैंने। साथ के साथ पहला बाल बाल लूँ और फिर ये पत्ते वत्ते जड़ रहे हैं बुआरी दे लूँ। तो भैंस दे दी क्योंकि कई महीने 5-6 महीने रह रहे थे बयान के, तो आज हमने अपनी भैंस दे दी। अरे बागवानी ठीक करनी है मैंने, पहले तो बाल बाऊँगी क्योंकि बाहर टूट जाएंगे, बाल टूटने होंगे तो इस वजह से। और इसने सारी बागवानी ना ठीक करूँगी, जितने भी प्लांटर हैं उनका पेंट कर कर इसके साइड में बहुत जल्द न्यूनीवेरा कै दिन में करूँगी। लेकिन हाँ, मैंने अपनी बागवानी ठीक करनी है, बिल्कुल बढ़िया करनी है। सारी मिट्टी हटा कर इसकी और मिट्टी सारी मिट्टी हटा दूँगी। 4 रोड की बाउंड्री इसमें भी ठीक करूँगी। इसमें जो भी फालतू सामान है सारा निकाल दूँगी और अच्छे अच्छे पौधे बोऊँगी, क्योंकि मैं बागवानी नहीं ठीक करूँगी। क्योंकि जितने भी ये पौधे रखे हैं इसके अंदर ये मैं बाहर रख दूँगी, क्योंकि मैं बंद थी ना तो रख ना पाऊँ थी। लेकिन ये भी मैं रख दूँगी फ़िलहाल, क्योंकि फ़िलहाल हम कुछ दिन नहीं लेवेंगे, बाद में देखेंगे। ले मतंगे बाद में देखेंगे, फ़िलहाल नहीं लेते। 5 या 2-4 महीने उसके बाद लेवेंगे। तो तब तक इन्हें मैं अच्छे से ठीक कर दूँगी। मैं बहुत सुंदर करना चाहूँ और नहीं सोचूँ घिया त्योरी की बेल भी बो दूँ। अगर होगी तो मिट्टी खाद वाद गेना पड़ेगा, जब होगी तो घिया त्योरी वगैरह बोऊँगी और अच्छे से इसने साफ कर दूँगी। अच्छे अच्छे पौधे सोचता रही हूँ, एक तो बढ़िया बढ़िया पौधा ले आऊँ। और कौन कौन से पौधे ले आऊँगी वो चलो आगे। इसमें जो मनी प्लांट है उसने भी अच्छे से साफ करके बाहर काट कर रखूँगी। एलोवेरा भी है, बहुत सारे पौधे हैं मतलब इसमें। इसके ऊपर और डाल दूँगी मैं खाद वाली, उसके बाद जगह बहुत हो जाएगी। और फिर अच्छे अच्छे पेड़ बोएंगे, मतलब अंदर बो देंगे घिया त्योरी वगैरह। और बाहर की साइड मैं गमले रख दूँगी 2-4 अच्छे अच्छे, ताकि सुंदर लग गए। क्योंकि बागवानी तो बहुत प्यारी लग गए, पेड़ पौधे तो अच्छे लग गया एक। चलो बाल बाल लूँ पहला मैं। और वीडियो ने लाइक कर दियो पसंद आवत है, और नहीं हो तो भाई सब्सक्राइब कर लियो। क्योंकि आग तो सुबह आलू गोभी की मतलब बंद गोभी की सब्जी बनाई थी, तो यह बच रही थी। तो मैंने सोची मैं चलो आज ब्रेड बना लूँ। देखो ब्रेड लाइट जा रही है, इस वजह से ना तो सैंडविच मेकर में बन जाता, तो इस वजह से तवे पर बना रही हूँ। बाकी इस तवे पर बढ़िया बन जाए खूब, बहुत बढ़िया सिक्का है। ये तवा बहुत पसंद है मैंने, बहुत अच्छा। इसमें डोसा तवा, किसी दिन डोसा बनाऊंगी इसमें, इस तवे पर। नॉन स्टिक का है, बहुत बढ़िया। तो तैयार हो गए हमारे सैंडविच। तो मैंने 4 पीस में कट कर लिए, थोड़ा खाना आसान हो जाएगा। तो हमारे सैंडविच हो गए रेडी। मैंने कप केक बना के देखा है, देखो। चलो इसने ट्राई करेंगे एक बार किसा बना है। तो आज मैंने ट्राई करा है कप केक। अगर अच्छा बन रहा होगा, खाने में टेस्टी होगा, तो इसकी रेसिपी बहुत जल्द 1-2 दिन में शेयर कर दूंगी। सिर्फ 1 मिनट में बन गया कप केक। चलो ट्राई करेगी सा है। देखिए भाई, कट करके देखिए, देख गरम तो ना है। स्पॉन्जी है। सही है, ब्रेड टाइप। हाँ 1 मिनट, फोकस नहीं हो रहा। हाँ स्पॉन्जी तो लग है। स्पॉन्जी है। खा के बता किसा है। एक मिनट, खाने में सही है, टेस्टी है। देखो 1 मिनट में बन गया, सिर्फ 1 मिनट में। यो देखा अंदर तक, देखा गर्मा गर्म है, सॉफ्ट है, गरम है,
लगी एक कमेंट है, चलो फिर तो जल्दी रेसिपी दे दूंगी। आज तक फर्स्ट टाइम ट्राई करके देखा है 1 मिनट का कप केक, वाकई में बना है, इसका मतलब है सही। तो कप केक तो बढ़िया बन रहा था, सिर्फ 1 मिनट में बन गया। वैसे मैंने बहुत सारी रेसिपी बनानी, लेकिन फिलहाल कप केक की दूंगी 1 मिनट में। सिर्फ माइक्रोवेव में बन जाएगा, उसके लिए कन्वेक्शन की भी जरूरत ना पड़ती, सिर्फ जो माइक्रोवेव मोड है उस सब में बन जाएगा। तो सब्जी छोक दी है मैंने और तैयारी कर दी है। क्यों, बड़ा लड़का भी आ गया था आकाश से, तब फिर मैंने सोची मैं चलो उससे भी बना दूँ और रेसिपी भी दे दूँ। तो मैंने सारी तैयारी कर दी है और बहुत परफेक्ट मेजरमेंट तो बताऊंगी भाई किस तरीके। तो 1 मिनट में बन जाएगा हमारा मग केक। बाकी फिलहाल चॉकलेट वाला है, बाकी कई फ्लेवर में बनाए हैं, लेकिन आज मैं चॉकलेट वाला ही बनाऊंगी। तो ये है मेजरिंग कप। ये जो आम हैं ये ज़्यादा महंगे ना आते, अगर ये ना हो तो भाई कोई भी चम्मच ले लो। ये वाले कप ना हो ना तो जो नॉर्मल आओ ना ये इस तरह की चम्मच ये ले लें। फिलहाल तो मैंने ये वाली ये चम्मच ली है। तो पहले लूंगी मैं मैदा, यो है मैदा, नाप कर लूंगी 4 चम्मच। यह 1 टीस्पून है, मतलब 1 चम्मच 15 ml। अब एक में ये 4 लूंगी मैं भर कर, थोड़ा दबा कर एक जैसा कर लूंगी। बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट है यो। थोड़ी सीटी की आवाज थोड़ा अवॉइड करियो। 3 ये हो गया 4 टेबल स्पून ले लिया मैंने मैदा। एक टेबल स्पून लूंगी मैं कोको पाउडर। उस तरीके से दबा कर फिर लेवल कर लूंगी इसमें। कोको पाउडर फिर तो ये बना है। पहले इसमें मिला लूंगी अच्छे से। इसमें पीसी चीनी और डालनी है, 1 चम्मच पीसी और चीनी इसमें मिला लूंगी अच्छे से, ताकि इसके अंदर हवा भर जाए। काटे तो बढ़िया इस काटे तो ना बढ़िया तरिया मिल जाए, इसलिए अच्छे से मिला लूंगी मैं। ये सूखे जो सामान है वो अच्छे से मिक्स हो गया इसमें। ये इसके अंदर डालूंगी मैं रिफाइंड ऑयल 1 चम्मच, 1 टेबल स्पून। यो है कंडेंस मिल्क। यो ना हो तो इसकी जगह मलाई ज्यादा डाल देनी चाहिए, ताकि क्रीमी क्रीमी टेक्सचर आवा बढ़िया। जो भी मैं 1 टेबल स्पून ले लूंगी। और पहला तेल डाले था यो आराम से सारा निकल गया। उसके बाद इसमें थोड़ी सी मलाई डालूंगी मैं, 1 चम्मच। घर की मलाई है दूध की, इससे थोड़ा क्रीमी क्रीमी बढ़िया टेक्सचर आएगा। अगर मिल्क मेड ना हो तो ये 2 चम्मच डाल दे, 2 या 2.5 चम्मच, उस तभी बढ़िया टेस्ट आएगा। और मीठा थोड़ा ज़्यादा डाल दें। उसके बाद दूध, जो नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है यो डाल दूंगी मैं। थोड़ा थोड़ा डालूंगी ताकि इसमें गांठ ना पड़े। और चारों तरफ है ना नीचे सूखा रह जाएगा, इसलिए अच्छे से मिक्स करना पहला ये बैटर। है और फिर बताने लग रही हूँ परफेक्ट तरीका।
परफेक्ट मेजरमेंट के साथ, ताकि बिल्कुल परफेक्ट बने। इतना अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं चारों तरफ तक, कहीं नीचे सूखा ना रह जाए, इसलिए अच्छे से। थोड़ा सा दूध और डालूंगी, हल्का गाढ़ा है लेकिन ज़्यादा पतला नहीं करना। देखो अच्छे से फेंट लिया है, और इतना गाढ़ा है ये, बिल्कुल गाढ़ा भी कोई ना पतला भी कोई ना। ये भी इसके अंदर डालूंगी मैं बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा। यह है बेकिंग पाउडर, हर जनरल स्टोर पे मिल जाएगा आसानी से। और देखो ये सबसे छोटी चम्मच वो है जब 1/4, आधा चम्मच से भी कम है, वो डाल दूंगी मैं। और 2 चुटकी डालूंगी वो खाने वाला सोडा, सिर्फ 2 चुटकी, ज्यादा नहीं। देखो यो है वाइट विनेगर। अगर यो नहीं डालना हो तो नींबू का रस डाल दें, लेकिन मेरे पास नींबू नहीं है फिलहाल, इसलिए वाइट विनेगर डालूंगी मैं। सिर्फ 2 ड्रॉप पत्ती, 2 ड्रॉप्स इसके ऊपर डाल दूंगी, थोड़ा जल्दी एक्टिवेट हो जाएगा ये। और फिर इसमें अच्छे से मिला दूंगी। मिलाते मिलाते रंग सा चेंज हो जाएगा, बढ़िया। मैंने थोड़ा सा गाढ़ा लग गया, मैं थोड़ा सा दूध डालूंगी, कत्ती हल्का सा, बस। अच्छे से मिक्स करके देखो अब ठीक है बिल्कुल। मिला दिया, इसमें माइक्रोवेव कर लूँगी मैं सिर्फ 1 मिनट के लिए। ये माइक्रोवेव मैंने चला दिया है। और यो माइक्रोवेव का मोड, और 900 वाट टेम्परेचर है इसका। और सेलेक्ट कर दूंगी मैं, और उसके बाद 1 मिनट का टाइम भर दूंगी। ये हो गया 1 मिनट, उसके बाद स्टार्ट। और देखो 1 मिनट में तैयार हो जाएगा यूँ। और मैं कट नहीं करती, मैं यूँ का यूँ दिखाऊंगी कि 1 मिनट में ये तैयार हो जाए। दिखेगा, लेकिन जैसे बंद होगा वापस थोड़ा सा नीचे आ जाएगा। ये देखो फूलता दिखने लग रहा है, क्यों करे 9 सेकंड रह रही है। और देखो ये फूल कब बाहर आ गया, जा ओह फूल गया, बहुत ज्यादा फूल गया। ये देखो शुक्र फूल का ऊपर आ गया बिल्कुल। 1 मिनट में तैयार हो जाए यो। थोड़ा सा गर्म होगा ना, गर्म तो नहीं है। ये देखो चेक कर लें थोड़ा। हाँ बिल्कुल परफेक्ट बन गया। देखो मैं थोड़ा सा दिखाऊं, वैसे गर्म है। ये देखो जालीदार केक है बिल्कुल, और गर्मा गर्म है, बिल्कुल बढ़िया बन रहा है। तो मैं बनाऊँ परांठे, और शोर आ रहा होगा क्योंकि एडजस्ट फैन चल रहा है, ताकि परांठा का धुआं बाहर निकल जाए। क्योंकि घिया बनी है आज, और घिया कि कोई ना खाता ही, किसी भी मौसम की सब्जी ठीक सी को ना कोई ज़्यादा टेस्ट रह रहा है सब्जियां में।
क्योंकि गाजर वाजर भी खा खा छक लिए बालक। और कई दिन छोले छाले कई सब्जी बन गई, तम काज घिया बना दूँ, बालक तक खावा ना गया, तब तई मैं सोची परांठे बना दूँ, परांठे खा लेंगे, दही परांठे, अचार ले लेंगे। अब यो बनने ला रहे हमारा रात का खाना, और मैं करूँगी वीडियो का एंड। और वीडियो में कुछ भी अच्छा लग गया हो तो प्लीज़ लाइक कर दियो, और अगर नए हो तो चैनल में सब्सक्राइब कर दियो। आगे भी बहुत बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आऊँगी, शेयर भी कर दियो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ।